रात की आवाज आपके वायुमार्ग के कंपन से होती है। मुंह के पिछले हिस्से में यूवुला उवुला नाम की एक छोटी संरचना होती है। सोते समय गले की मांसपेशियां ढीली होने से वायुमार्ग संकरा हो जाता है। हवा के गुजरने पर कोमल तालु वायुमार्ग की दीवारें और यूवुला जैसे नरम ऊतक कंपन करते हैं। वह कंपन ही खर्राटों की आवाज है। वायुमार्ग जितना संकरा होता है, कंपन उतनी ही तेज हो जाती है और कुछ लोगों में वह छोटी सी संरचना इस आवाज को और बढ़ा देती है। ये निगलने में मदद करती है, बोलने में सहायता करती है और आपके गैग रिफ्लेक्स में भी भूमिका निभाती है। और हाँ, कुछ मामलों में डॉक्टर खर्राटों के इलाज के लिए इसे छोटा भी कर देते हैं। रात की वो आवाजें यूं ही नहीं होती, आपकी श्वास नली खुली रहने के लिए संघर्ष कर रही होती है।